हाय एवरीवन, मैं आज आपके लिए एक कहवा लेकर आई हूँ क्योंकि जैसा कि सर्दियों का मौसम है और सर्दियों के मौसम के साथ थोड़ी सी ये बीमारियाँ भी आ जाती हैं। नज़ला ज़ुकाम खांसी बहुत ज़्यादा शिद्दत से हो रहा होता है, बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो उसको देखते हुए बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक कहवा लेकर आई हूँ जिससे पीते ही फ़ौरन फ़ायदा होता है। तो आप ये देखें, मैं ये बना रही हूँ। इसमें जो चीज़ें हम लोग यूज़ कर रहे हैं आप देख लें। ये मैंने अदरक काटी थी, थोड़ी सी बारीक से काट ली है। और ये दालचीनी है, थोड़ी सी दो दालचीनी है, 3-4 जो है 5-6 काली मिर्च हैं, और ये लौंग है 3। थोड़ा सा पिंच ऑफ हमने नमक ले लिया है और ये हल्दी है। और ये मैंने ये आधा टीस्पून जो है वो ले लिया है, शहद ले लिया है। शहद अच्छा वाला होना चाहिए, चीनी का नहीं होना चाहिए। चलिए अब हम शुरू करते हैं अपनी रेसिपी। चलिए देखिए, थोड़ा सा हमारा ये पानी पकना शुरू हुआ है तो हम ये सब चीज़ें इसके अंदर हम लोग डाल देते हैं। सही है, ये मैं डाल दी। अब ये अच्छी तरह ज़रा ये पकती रहेंगी। मैं थोड़ा सा इसमें पानी और डाल रही हूँ, वो इसलिए कि जो पकने में जो पानी थोड़ा सा वो खुशक हो जाएगा ना, तो वो फिर पूरा हो जाएगा 1 कप का जैसे। ये देखिए हमारा कहवा तकरीबन ये पक चुका है। थोड़ा सा और उबाल आ जाए तो फिर हम इसको जो है निकालते हैं अपने कप में। तो ये असल में गरम गरम ही आप पीजिएगा, ठीक है, तो ये असर करेगा। चले अब ये हमारे ये कहवा तैयार हो गया, तो मैं इसको कप में निकाल लूँ। चलिए हमारा कहवा रेडी हो गया है। अब मैं ये इसमें जो ना ये थोड़ा सा आधा टीस्पून जो है ना इसमें शहद डाल रही हूँ। ये ज़रूरी नहीं क्योंकि ये कहवा है, मैं इसको सिर्फ टेस्ट के लिए डाल रही हूँ, ठीक है ना। अगर आप नहीं डालना चाहें तो आप नहीं डालिएगा, वरना इसके डालने के बाद भी अच्छा ही लगता है। तो मिला। चलिए हमारे जो है ये देखिए कहवा रेडी हो गया है। अच्छा, इसकी ज़रूरी बात ये है कि जब आप रात को खाना खा लें, सही है, पानी वगैरह पी लें, उसके बाद आपको ये पी के सोना है, क्योंकि उसके बाद फिर आपको बिल्कुल पानी नहीं पीना। ये रात भर इसका जो हल्दी है, एंटीबायोटिक होती है हल्दी, जो भी चीज़ें वो आपकी गले में रहनी चाहिए, तो आपको बिल्कुल सुकून की नींद आएगी और खांसी वगैरह बिल्कुल ठीक है, और सुकून की नींद आएगी। और 3-4 दिन तक आप ये पीजिए तो आपकी बिल्कुल खांसी और जो रेशा वगैरह है सीने में सब बिल्कुल गायब हो जाएगा। अच्छा, इसमें जब हम लोग अदरक डालते हैं, अगर आप चाहें तो इसमें अदरक रहने दें, वो आप उसको खा लें, वो भी आपको बहुत फ़ायदा देगी। तो अदरक तो वैसे ही बहुत अच्छी होती है, तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही अच्छा कहवा है और क्या आप बच्चों को भी दे सकते हैं। जैसे ये अब चलिए सही है, हम लोग अपनी वीडियो को वाइंड अप करते हैं। आप लोग ज़रूर ये ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये कहवा कैसा लगा, कितना आपको उससे फ़ायदा हुआ। चलिए, अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।